चुप हो जाओ राजू, तुम कितने अच्छे हो गए हो। आओ मेरे गले लगो और उदास मत हो। यही मौका है, पीछे से शीला के सिर का बाल तोड़ लेता हूँ। मेरी चोटी क्यों खींची तुमने? कितना दर्द हो रहा है। मुझे तो लगा कि तुम सुधर गए हो, लेकिन तुम तो शैतान के शैतान ही हो। शीला, अब तुम मेरा नाम मत लो। मम्मी, सिर में कितना दर्द हो रहा है, सब तुम्हारे वजह से हुआ है।